आज आमे गोटे पीसी बिल्ड करवा जेटा सोल पर्पस होबो एडिटिंग ना क्लाइंट को मोर बागरिया काम एडिट करवार पई गोटे पीसी दरकार थिला तांको बजट थिला अंडर 1 लाख तो मदरबोर्ड मिली जिवो 8 to 9000 अराउंड ऑनलाइन प्रोसेसर भी आपको 13 रु 14,000 भितरे अमेज़न रे आराम से मिली जिवो एसएसडी आपको 7000 रुपीस रो आस जिवो रैम एक्सपीजी सांगरे जिबे ये आपको 13 रु 16,000 टका भितरे भेरी करिवो कूलर आपको 7 to 8,000 भितरे आपको कूलर आराम से मिली जिवो लिक्विड कूलर सेम मॉडल ता ग्राफिक्स कार्ड आपको प्लेन के ये कॉस्टली एस्पेरे 20 मॉनिटर आपको आराम से 11 रु 12,000 टका भितरे मिली जिवो कैबिनेट भी आपको 8,000 प्लस टैक्स रे मिसेगा 9,000 पका भितरे कैबिनेट आसियो पीएसयू जेब्रोनिक्स सहित सी भी आपको अराउंड 3000 रो पड़ी जाउची 750 वाट ता कीबोर्ड आपको ये आराम से बहुत इजीली अंडर 2000 1800 रे 1800 टू 2000 भितरे बहुत इजीली मिली जिवो 1 टीबी हार्ड डिस्क तारो ही प्राइस बढ़ी की अच्छी सी भी 9,000 टू 10,000 आपको पड़ी जाउची